कैसे हैं आप सब? आज हम एनिमल वर्सेस ह्यूमन की टंग के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप इस पिक्चर्स के अंदर देख रहे हैं कि आपको एनिमल की लंबी ज़ुबान नज़र आ रही है और इंसान की भी लंबी ज़ुबान नज़र आ रही है। यहाँ पे आप फ़्रॉग की ज़ुबान भी देख सकते हैं जो कि एक्चुअल में वाकई लंबी होती है। बट अगर हम बात करें इंसानों की ज़ुबान, तो इंसानों की ज़ुबान जानवरों के मुकाबले में बड़ी नहीं होती। जानवरों की ज़ुबान बहुत लंबी और चौड़ी भी होती है। एक वीडियो में आपको दिखाता हूँ, उसके अंदर आप ये देखें, बच्चे की बिल्कुल रियल ज़ुबान है, ये इतनी ही होती है। लेकिन इसको जब हम एडिट करेंगे तो ये ज़ुबान बहुत लंबी भी हो सकती है, जैसे कि आपने देखा इतनी लंबी हो गई। तो अगर वीडियो को पसंद आई तो उसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।